दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारी वीडियो आपको मिल सके। मैं हूं अब्दुल समद और आप देख रहे हैं हमारा वीडियो। तो दोस्तों मैं आज की वीडियो में आपको ये बताने वाला हूं कि आप अपने नाम का रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। तो मैं आपको आज की वीडियो में ये दिखाने वाला हूं कि रिंगटोन कैसे बनता है और अपने फ़ोन पे आप अपना नाम का रिंगटोन कैसे सेट कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों मैं दिखाता हूं कि आप अपने नाम का रिंगटोन कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जाना पड़ेगा यूसी ब्राउज़र में, बराबर। उसमें जाने के बाद आपको अपना यहाँ पे नाम लिखना पड़ेगा यहाँ पे। तो चलिए मैं अपना नाम लिख देता हूँ। जैसे कि मेरा नाम है अब्दुल समद। उसके बाद लिखना है मोबाइल, मोबाइल रिंगटोन, बराबर। देखिए मैं सर्च कर दिया हूँ मोबाइल रिंगटोन, इसमें आ गया है। देखिए अब्दुल समद प्लीज़ रिसीव कॉल, अब्दुल समद प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। देखिए यहाँ पे आ गया है मेरा नाम अब्दुल समद प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। तो चलिए इसको सुन लेते हैं। समद प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। नेट थोड़ा स्लो चल रहा है, इसके लिए आप इसको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर करके किसी का भी आपके पास फ़ोन आएगा तो आपके नाम से ही पुकारेंगे वो आपको। ये दोस्तों यहाँ डाउनलोड लिखा हुआ है, डाउनलोड कर सकते हैं। पहले आप सुन लीजिए कि आपका कौन सा है। तो प्ले ऑनलाइन पे आप सुन लीजिए पहले, अगर आपको पसंद आए तो आप यहाँ पर आकर के डाउनलोड कर लीजिएगा, तो आपके फ़ोन में वो डाउनलोड हो जाएगा। तो हम चलिए अभी आपको पहले सुना देते हैं कि कैसा बजता है। तो देखिए दोस्तों ये रिंगटोन आ गया है मेरा। मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। ये मेरा डाउनलोड हो रहा है, कुछ ही देर में डाउनलोड हो जाएगा। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप रिंगटोन कैसे सेट करेंगे। आप अपने साइलेंट वाले जो ये है ऊपर का, ऊपर जाइए, उसको खोल कर अपने फ़ोन सेटिंग में जाना है। उसके बाद रिंग वॉल्यूम है, अलार्म वॉल्यूम है, मीडियम वॉल्यूम है। तो हमको यहाँ पे आना है फ़ोन रिंगटोन में। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं फ़ोन रिंगटोन में। देखिए मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा है, यहाँ पे बता रहा है। देखिए अब्दुल समद प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। तो ये मेरा मोबाइल में ये मेरा रिंगटोन मेरे नाम का सेट हो गया। तो दोस्तों आप इसी तरह से भी किसी भी नाम का आप यूसी ब्राउज़र में जाइए और वहाँ पे ओपन करके आप अपना रिंगटोन डाउनलोड करके अपने फ़ोन पे सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यही बताना चाहता था आपको कि आप अपने नाम का मोबाइल में रिंगटोन कैसे बना सकते हैं, कि बहुत आदमी ये सवाल कर रहे हैं कि भाई आप रिंगटोन कैसे अपने फ़ोन में बनाते हैं। तो मैं इसीलिए ये वीडियो बनाया था दोस्तों, ठीक है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपको कैसा लगा ये वीडियो, ताकि मैं आपको अगली वीडियो में अच्छी तरह बना करके दूसरा वीडियो आपको भेज सकूँ। चलिए नमस्कार।